हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। जैसा कि लास्ट क्लास में हम देख चुके थे ब्लड क्लोटिंग मैकेनिज्म, आज हम आपके साथ में डिस्कस करने वाले हैं हार्ट साउंड्स। नीट या फिर फाउंडेशन लेवल की हम बात करें तो यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, ये टॉपिक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसलिए हमने ये टॉपिक बीच में इसको उठा के हमने कवर किया है। बाकी चैप्टर के साथ में आपको डिटेल में ये समझाया जाएगा, ठीक है। आज हम बात करेंगे हार्ट साउंड्स के बारे में। आप सभी को पता होगा कि हम मान लो हमारे को कोई फीवर हो जाता है या फिर कुछ कफिंग हो जाती है, तो हम जाते हैं डॉक्टर के पास में, वो स्टेट से हमारे चेक करते हैं और साउंड्स चेक करते हैं ना। आपने पढ़ा भी है कि हार्ट साउंड्स के बारे में एनसीईआरटी में आपके दे रखा है, ज़्यादा डिटेल में नहीं दे रखा है, पर आपको जितना रिक्वायरमेंट है नीट लेवल के एम्स के क्वेश्चन जितने बने गए हैं प्रीवियस ईयर में, सारे आपके कवर हो जाएंगे। जितना मैं बता रहा हूँ उतना आप कर लेंगे, सारा आपका अच्छे से कवर हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं हार्ट साउंड्स के बारे में, ठीक है। देखो, एक तो सभी को पता है, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है वैसे, किससे सुना जाता है हार्ट साउंड्स? हर्ड बाई, सभी को पता होगा ना, इसको क्या बताऊँ मैं, है ना। ये सभी को पता है, हर्ड बाई स्टेथोस्कोप, ठीक है। सिंपल सा, कोई क्वेश्चन यहाँ से बनेगा नहीं। एक बार जो आपके टेस्ट सीरीज चलती है ना मॉड्यूल्स में, आप एक क्वेश्चन आपको मिलेगा कि ये डिस्कवरी इसकी किसने की थी। बिल्कुल काम का क्वेश्चन नहीं है ये, कई नीट में नहीं पूछा गया है, पर ये आपके टेस्ट सीरीज में आपको मिल जाएगा, डिस्कवर्ड बाय लेनेक। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ताकि आपको ऐसा नहीं लगे कि हमारे कुछ रह गए पॉइंट्स। ये वाला, ये किसने डिस्कवर्ड किया, स्टेथोस्कोप लेनेक ने, बस इतना सी आप याद रखना। मेन बात पे हम आते हैं कि हार्ट साउंड्स, है ना। देखो, आप साथ के साथ में नोट्स बनाते रहें, अच्छा रहेगा आपके लिए। सारा क्लियर हो जाएगा आपका कि कहाँ पे क्या लिखना है, आपको खुद लिखेंगे। बाकी इनके नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो प्ले लिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हैं, बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन में, ये नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। ये वाला टॉपिक आप पढ़ लेना इस क्लास के बाद में, वहाँ पे आपको सारा क्लियर हो जाएगा, डिटेल में नोट्स हुआ ना। देखो, दो साउंड्स होती है बेसिकली, हार्ट साउंड्स जो है हमारे पास में दो टाइप्स की होती है, ठीक है। साउंड्स को हम बोल रहे हैं एस, दो टाइप्स हमने कर लिए इसके। S1 हो गया एक, तो एक टाइप हमारे पास में हो गया S2। कुछ नेमिंग कर लेते हैं हम। S1 को हम बोल देते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड। S2 को हम नेमिंग कर लेते हैं सेकंड हार्ट साउंड, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं नीचे, सेकंड हार्ट साउंड। देखो, ध्यान से समझना आप, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है ये टॉपिक, पर अच्छे से समझने वाला है, ठीक है ना। फर्स्ट बात करते हैं कि ये जो S1 हमने लिखा है यहाँ पे ये पूछा जाता है S1 लब, इसे आप अच्छे से फोकस रखना। लब, लब जो होती है हमारे, होती है फर्स्ट हार्ट साउंड, है ना। ये बात करते हैं सेकंड हार्ट साउंड, इसे बोला जाता है डब, है ना। इसे याद रखो, लब डब, दो टाइप्स की हो गई हमारे पास में, लब हो गई एक, हो गई डब। क्वेश्चंस कहाँ से बनते हैं, देखो डिफरेंस के पॉइंट में हम देखेंगे, ताकि आपको कंपैरिजन हो जाए अच्छे से और आपको याद रह सके, ठीक है। बात करते हैं लब जो होती है, जो कि फर्स्ट हार्ट साउंड है, इसको हम बोलते हैं सिस्टोलिक साउंड, है ना। सिस्टोलिक साउंड इसको हम बोल सकते हैं। आपने सिस्टोल पढ़ा होगा, डायस्टोल पढ़ा होगा। सिस्टोल मीन्स होता है बेसिकली कॉन्ट्रैक्शन, तो इसे हम बोल सकते हैं कॉन्ट्रैक्शन साउंड, हम इसे बोल सकते हैं कॉन्ट्रैक्शन। और डब जो हो गई हमारे पास में, हो गई डायस्टोलिक साउंड, डायस्टोलिक साउंड, ठीक है। डायस्टोल मीन्स होता है रिलैक्स, इसे हम बोल सकते हैं रिलैक्स साउंड। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, देखो। अब हम देखेंगे ह्यूमन हार्ट की, जब हम बात करते हैं, जब उसकी डिटेल मैकेनिज्म हम देखेंगे, स्टडी करेंगे, तो आपको वैसे बेसिक नॉलेज होगा सबको कि वाल्व्स होते हैं, ट्राइकस्पिड वाल्व्स होते हैं, बाइकस्पिड वाल्व्स होते हैं, सेमी ल्यूनार वाल्व्स होते हैं ना, खूब सारे वाल्व्स होंगे उसमें, हम उसको आगे अच्छे से करेंगे। थेस्बियन वाल्व्स भी होते हैं अच्छे से, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो लब हमने देखा, ये प्रोड्यूस कैसे हुई, ये किस तरह से यहाँ पे मीन्स जनरेट हो रही है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो ये होती है, देखो आप साथ का साथ लिखे, प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजर, है ना, क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड, क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल, एंड बाइकस्पिड वाल, है ना। देखो, अभी आपने कार्डियक साइकिल नहीं पढ़ा है अच्छे से, जो प्ले लिस्ट में आप जाके कार्डियक साइकिल पहले अच्छे से समझना। डेली डोज फॉर नीट के अंदर आप प्ले लिस्ट में चेक करेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं, प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व
एट स्टार्टिंग ऑफ, है ना, पूरा मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे देखो, एट स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल ये सब लिख रहे हैं इसको बेसिकली। और ये क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि ये कैसे प्रोड्यूस होती है, डब जो होती है प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजर ऑफ, ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनार वॉल्स, सेमी ल्यूनार वॉल्स, ठीक है, एट स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल, वीडी हमने इसको बोला है। अब आप पूछेंगे वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल क्या होता है, अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है इसका तो आप कार्डियक साइकिल वाली वीडियो जाके अभी देखें, सारा वहाँ से क्लियर हो जाएगा, उसके बाद में आप इसे अच्छे से कवर कर सकते हैं, है ना। क्वेश्चन यहाँ से बनेगा आपका, एक तो कब प्रोड्यूस हो रही है, ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने जरूरी है, ठीक है। ट्राई कस्पिड पे फोकस रखना, बाई कस्पिड पे फोकस रखना एंड सेमी ल्यूनार वॉल पे फोकस रखना, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ऐसे ही पूछा जाता है ना कि H2 कैसे प्रोड्यूस हुई, सेमी ल्यूनार के क्लोज होने से। एक बात और कि ये जो हार्ट साउंड देखो हमने पढ़ रहे हैं, हार्ट साउंड्स पूरा डिटेल में मैं बता रहा हूँ, ये जब भी प्रोड्यूस होगी, कंडीशन देख लें, अगर हम इसकी क्लोजर कंडीशन की बात करें, है ना, क्लोजर, क्लोजर ऑफ वाल, ये इसकी इंपॉर्टेंट कंडीशन। कोई वाल है वो क्लोज होगा जब ही साउंड प्रोड्यूस होगी, अगर वाल ओपन हो रहा है तो साउंड कोई भी प्रोड्यूस नहीं होगी, ये इसकी मेन कंडीशन है। आप चाहें तो लिख सकते हैं, मैं बोल देता हूँ, हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस्ड ओनली ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ वॉल्स, है ना, ये पॉइंट अच्छे से याद रखना, हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड ओनली ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ वॉल्स, ठीक है। कुछ इन दोनों की डिफरेंस की हम बात कर लेते हैं, बेसिक नॉलेज वैसे पूछा नहीं जाता। देखो आप, ये जो लब हमने देखी ये होती है लो पिच की, पिच आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में भी, आप देखते हैं, बेसिक नॉलेज होगा आपको। और ये जो होती है इसका पिच होता है हाई पिच, है ना, हाई पिच होता है इसका। एक ये पूछ लिया जाता है कि लब जो होती है ये इसका ड्यूरेशन प्रोलॉन्ग होता है ना, प्रोलॉन्ग्ड ड्यूरेशन की ये साउंड होती है। प्रोलॉन्ग्ड की हम बात करें, लंबा ड्यूरेशन होता है ना, लॉन्ग ड्यूरेशन हम इसे बोल सकते हैं। और ये इसकी बात करें अगर, तो ये इससे बोला जाता है शॉर्ट ड्यूरेशन, है ना, शॉर्ट ड्यूरेशन साउंड है इसे। एक ग्राफ्स के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ कि ये प्रोलॉन्ग्ड हमने कैसे बोला। जब हमने लब और डब का एक ग्राफ प्लॉट किया, इधर हमने लिए इंटेंसिटी आई, सभी जानते होंगे आप, इंटेंसिटी की हम बात करें, देखना अच्छे इससे क्लियर हो जाएगा बेसिकली आपको। यहाँ पे हमने लिया टाइम, ये हमने लिया टाइम। लब की हम बात करिए जब हमने, तो इसका जो ड्यूरेशन मिला हमको 0.15 सेकेंड, हमको इसका ड्यूरेशन मिला लब का, इसका ड्यूरेशन हमको मिला 0.10 सेकेंड। देखो आप, जब हमने लब का ग्राफ प्लॉट किया तो 0.15 सेकेंड मिला, ये ग्राफ इसने कवर किया, किसने, लब ने, है ना, लब। और ये वाला जो ग्राफ था स्मॉल ग्राफ, ये किया कवर डब ने। ड्यूरेशन में आप देख सकते हैं कि लब का जो ड्यूरेशन है वो ज़्यादा है एज कम्पेयर टू डब का ड्यूरेशन, ठीक है, ये बात पूछी जाती है। वो पॉइंट आप अच्छे से ध्यान रखना, बस यहाँ से जो जो पॉइंट बनते हैं ये कंडीशन जो है इसे आप अच्छे से याद रखना ना। तो इन साउंड्स के जो डिफरेंस थे यहाँ पे, हम इससे ज़्यादा आपको नहीं पूछा जाएगा। एक कुछ कंडीशन आती है, देखो, एक मुरमुर नाम आपने सुना होगा, ये एक कंडीशन बनती है ना, नोट्स में भी आपको मिल जाएगा, प्लस ये पूछा जाता है ना, ये वाला आपको नीट के लिए अच्छे से याद रखना, पहले पूछा गया था, ये एम्स में भी पूछ लिया गया था इसको। देखो क्या हो रहा है, जब हमने बताया कि वाल्व्स जो है क्लोज हो रहे हैं और साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, ये कंडीशन है ना, वाल्व्स क्लोज हुए, साउंड प्रोड्यूस हुआ, फर्स्ट हुआ लब, सेकंड हुआ डब। अब एक कंडीशन हो गई कि हमारे जो वाल्व्स थे, है ना, ह्यूमन वाल्व्स थे, उसमें क्या हो गया, डिफेक्ट हो गए, ठीक है, वाल्व्स में डिफेक्ट हो गए। या फिर हम बोल सकते हैं वॉल्यूम ऑफ ब्लड जो है, वॉल्यूम ऑफ ब्लड जो था हमारा इंक्रीज हो गया, ठीक है। दोनों कंडीशन यही हुई, या तो डिफेक्ट हो गया या वॉल्यूम ऑफ ब्लड इंक्रीज हो गया, ये दोनों सेम ही बात हम बोल रहे हैं। तो इससे क्या होगा, इससे ये हुआ कि हार्ट वाल्व्स जो थे ना, ये देखो आप, हार्ट वाल्व्स जो है इसमें आ जाएगा डिफेक्ट। डिफेक्ट आते ही, ठीक है, हार्ट साउंड जो होगी, हार्ट साउंड जो होगी उसमें भी आ जाएगा डिफेक्ट। बस इसी कंडीशन को हमने बोल दिया मुरमुर, ठीक है, मुर। इसके आप डेफिनेशन लिखना चाहे तो मैं लिखवा देता हूँ, देखो, ड्यू टू डिफेक्ट इन वाल्व्स और ड्यू टू एक्सेस वॉल्यूम ऑफ ब्लड, ठीक है ना, ड्यू टू डिफेक्ट इन वाल्व्स और ड्यू टू एक्सेस वॉल्यूम ऑफ ब्लड, देयर इज अ डिफेक्ट इन हार्ट वाल्व्स एंड इट कॉज डिफेक्ट इन हार्ट साउंड
दिस कंडीशन इज टर्म्ड एज मुरमुर। ये पूछा गया था इसलिए मैंने आपको अच्छे से बता दिया। आपने नहीं सुना होगा, एनसीईआरटी में नहीं है, पर आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। अब एक बात करते हैं, जैसे ये ज़्यादा बड़ा टॉपिक होगा नहीं आपका। एक ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था आपके कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ हार्ट साउंड, है ना, रिप्रेजेंटेशन ऑफ हार्ट साउंड ऑन पेपर, ये क्वेश्चन पूछा गया था। पेपर के ऊपर अगर हम लब और डब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है फोनोकार्डियोग्राम। ये पूछ लगता है ना, ये पूछा गया है, एम्स का क्वेश्चन नहीं है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप चेक कर सकते हैं, सारे आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। ये आज जो हमने पढ़ा बहुत ही ज़्यादा इजी टॉपिक था ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट आप कमेंट में हमको बताएं कि आपको कौन किस टॉपिक में पर्टिकुलर दिक्कत हो रही है, तो हम आपको इसी पैटर्न में वो सारा समझा देंगे। तो होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इन नोट्स को आप अपने नोट्स में लिखें अच्छे से, एक एक पॉइंट आपको समझा दिया, इसकी डेफिनेशन मैंने लिखवा दिया, आप रिवाइंड करके उसे चेक कर सकते हैं ना। ये डिफरेंस यहाँ से क्वेश्चन बनता है ना नीट में, ये पूछा जाता है, इसलिए मैंने इम्पोर्टेंट किया है ना। अब हम कुछ बात करते हैं, देखो कुछ बेसिक मैं आपको चीज़ बताता हूँ। जो हमारा जो चैनल था, इसका टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में सारे लेक्चर्स में मिल गया था, ठीक है। टारगेट नीट JEE_31, कुछ उसमें चेंजेस हुआ है। अब जो टेलीग्राम चैनल है उसका न्यू लिंक जो होगा आपको मिल जाएगा इसके, इस लेक्चर जो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर सीधा आप IIT नीट प्रो 2 नाम से जो चैनल है उसे आप ज्वाइन कर लें। यही हमारा टेलीग्राम चैनल है। पुराना वाला टेलीग्राम चैनल हमने इसको बंद कर दिया है, इस चैनल को, जो टारगेट नीट जेई नाम से था, यही चैनल अब हमारा है। उसका उसी को हमने अपडेट करके इस पैटर्न में किया। सारे नोट्स आपको वहाँ मिल जाएंगे, इसके डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक कर सकते हैं। सो नेक्स्ट हम प्लानिंग कर रहे हैं कि इसके बाद में आपको रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटीज़ हम समझा देंगे, ताकि ये जो हार्ट साउंड समझा इसी से रिलेटेड है वो आपको एक ही बार में समझ में आ जाएगा। इन नोट्स को आप अच्छे से करें। अगर इसका PDF आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, बाकी आप लिख दें इन्हें, मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, है ना। और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके लिए हम जितना मैक्सिमम पॉसिबल हो पा रहा है, मटेरियल्स हो गया या लेक्चर्स हो गया, हम प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा टाइम लग जाता है, बीच में कुछ गैप पड़ जाता है, तो उसे हम कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, प्लीज़ कमेंट करें आपको क्या चाहिए, कुछ भी आपको रिक्वायरमेंट है नीट JEE फाउंडेशन बोर्ड्स लेवल तक के लिए, 9th क्लास 10th क्लास सारा हम कवर करा देंगे। आप बस कमेंट में हमें को बताएं कि हमको ये चाहिए, आपको नेक्स्ट लेक्चर में वही आपको अवेलेबल करा देंगे, ठीक है। तो आज की इस क्लास को यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अच्छे से करें, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते रहें, NCERT पे फोकस रखना, एक्स्ट्रा कुछ ज़्यादा कंफ्यूज मत होना, है ना। सो थैंक यू सो मच।